क्या आपको भी कभी कभी बिना वजह लगातार हिचकियां आने लगती हैं? इसके पीछे हमारे फेफड़ों के नीचे मौजूद डायफ्राम नाम की एक बड़ी मांसपेशी है। कभी कभी दिमाग इसे एक गलत सिग्नल भेज देता है, जिससे ये मांसपेशी अचानक नीचे की तरफ सिकुड़ती है। इस झटके से हमारे फेफड़े तेजी से बाहर की हवा को अंदर खींचने लगते हैं। तभी गले के वोकल कॉर्ड्स अचानक बंद हो जाते हैं और हवा टकराने से हिक की अजीब आवाज आती है। लेकिन हमारा दिमाग ऐसा अजीब सिग्नल आखिर भेजता ही क्यों है? वैज्ञानिकों के अनुसार ये करोड़ों साल पुरानी हमारे पूर्वजों की एक आदत है। पानी में रहने वाले जीवों का ये खास रिफ्लेक्स आज भी हमारे डीएनए में फंसा हुआ है। आज हमारे लिए ये सिर्फ एक सॉफ्टवेयर ग्लिच है। ऐसे ही कमाल के इवोल्यूशन फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें।